क्या बोलते बनता है बच्ची हम आपको ना आगे ले एक ब्रांड न्यू ब्लॉग के साथ। तो बेसिकली आज का जो ब्लॉग होने वाला है, हम एक वाटरफॉल इलाके में जाने वाले, वहाँ पे ट्रैकिंग भी करेंगे। सो ये जो जगह है बेसिकली ये पनवेल में है, अदय वाटरफॉल्स। मोस्टली सबको मालूम होगा, पर मैं जिसको नहीं मालूम उसके लिए वीडियो बना रहा हूँ, उन लोगों के लिए मैं वीडियो बना रहा हूँ। ये जिसको नहीं मालूम है, वहाँ पे ऑलमोस्ट सब जगह पे तो नहीं जाते, कोई लोग जहाँ पानी होता है वहीं पे अपनी फैमिली या फ्रेंड्स के साथ जाके एंजॉय करते हैं और वहाँ से वापस आ जाते हैं। तो बेसिकली हम उस पर टॉप पे आएंगे, ट्रैकिंग करेंगे। ऊपर भी वहाँ पे पानी भरता है वाटरफॉल, ऊपर से भी आता है वाटरफॉल। तो बेसिकली हम वहाँ पे जाके वीडियो बनाएंगे। सो मैं ना तो बाइक से जा रहा हूँ ना कार से जा रहा हूँ, मैं जाऊँगा ट्रेन से, क्योंकि अभी बारिश का टाइम हो रहा है, बारिश आ सकती है तो रिस्क होगा। यहाँ से पनवेल जाने काफ़ी रिस्क होगा बारिश में, वो भी। तो मैं यहाँ से ट्रेन से जाऊँगा पनवेल ऑटो स्टैंड होगा वहाँ पे। ऑटो स्टैंड से आपको गांव में छोड़ देंगे। गांव से वहाँ से कैसा जाना है मैं आपको बताऊँगा, ऑलमोस्ट सब बताऊँगा। पनवेल से बाहर कहाँ से निकलना है। इस पनवेल रेलवे स्टेशन से हम लोग निकल रहे हैं बाहर, जो लोकल रेलवे स्टेशन है, लोकल ट्रेन की रेलवे स्टेशन, वहाँ से हम निकल रहे हैं। अभी ऑटो स्टैंड पहुँचते वहाँ का क्या सीन है आपको बताएंगे। सो फाइनली हम लोग ऑटो में बैठ चुके हैं। ऑटो वाले अंकल ने बोले हम लोग को कि 2 लोग थे हम लोग एक साथ, मेरे साथ सलमान पे कैमरा मेरा पकड़ने के लिए 2 लोग हैं हम लोग। तो ऑटो वाले ने हम लोग दोनों का 50 बोले, ऑटो स्टैंड तक का छोड़ने का, आगे शमशान तक का जाने का 80 रुपीज़ बोले। पर हम लोग को ऑटो स्टैंड तक का ही जाने का, हमारा एक दोस्त रहेगा आयान, वो वहीं पे रहता है, तो उसको उतना नॉलेज रहेगा वहाँ का, उसके लिए हम उसको लेके आएंगे साथ में। तो हम लोग ऑटो स्टैंड पर उतरेंगे वहाँ पे। तो चलिए ऑटो स्टैंड पर उतर से मिल के फाइनली अदय पहुँच के आपसे मिलते हैं। यहाँ पे ऑटो स्टैंड है, ऑटो स्टैंड से यहाँ सीधा आके लेफ़्ट लेने का है। यहाँ पे भी रास्ता जाता है छोटा, पर वहाँ नहीं, अपने को लेफ़्ट लेने का है। लेफ़्ट लेके सीधा आगे जाने का है। तो यहाँ से अपने को राइट लेने का है, राइट लेके जाने का है। और ये मिल गया अपने को, जो अपने को आगे का सब बताएगा कैसे कहाँ जाने का है। अयान तो यहाँ से बहुत पार्किंग खड़ी है, ये सामने शमशान है, सीधा जाने का है। स्ट्रेट जाके अपने को आगे आ जाएगा अदय वाटरफॉल्स, वहाँ पहुँच के आप लोग को बताते हैं। ऑलराइट गाइस, पहुँच चुके हम लोग अदय। ये है कुछ ऐसा है यहाँ पे। चलते नीचे रास्ता दिया जाएगा, वैसे तो रास्ता बना ही है पहुँचने तक का। वहाँ का फैमिलीज भी काफ़ी आई है यहाँ पर। यहाँ से पार्किंग थी नीचे, तो फैमिलीज भी ऑलमोस्ट आई रहेगी बहुत सारी। वो रहा वाटरफॉल, वहाँ पे जाना है, वहाँ तक का जाते। ओह अभी अपने लोग को यहाँ से ऐसा घूम के जाने का आगे, वहाँ पे एक वाटरफॉल है, टॉप तक का जाएंगे ये बार। पहले भी हम लोग स्कूल टाइम पे आए थे, जब 10th था हम लोग का, तब आए थे हम लोग फ्रेंड्स बंक मार के। और कॉलेज टाइम पे भी हम लोग आए थे पहले बारिश के टाइम,
पहले भी टॉप पे गए थे, आज फिर से जाएंगे। चलिए। What the trouble with love is. What the trouble with love is. यहाँ पे बहुत सारी फैमिलीज आई है, तो पहले मैं ऊपर पहुँचता हूँ। ये फैमिलीज़ को जब क्रॉस कर दूँगा तब आगे आके मैं शूट करता हूँ। मैं नहीं चाहता किसी के घर पे कुछ प्रॉब्लम हो, तो पूरा आगे आने के बाद मैं शूट कर दूँगा। Trouble with love is. What the trouble with love is. कहाँ से आने का ऊपर? इधर से। पूरा रास्ता स्लिपरी है यहाँ पे, स्लिपरी बोल रहा हूँ। लोगों ने जगह बनाई ये तो। Trouble with love is. What the trouble with love is. ऑलमोस्ट पहुंच चुके। हाँ। एंड दैट्स द मेन व्यू जो मैं आप लोग को दिखाना चाह रहा हूँ। यहाँ पे नीचे बैठ के हम नहा सकते। ऊपर चलते चलते हालत खराब हो गई। What the trouble with love is.
ज़रूर अपनी फैमिली के साथ आना यहाँ पे गाइस, बहुत मज़ा आने बहुत मज़ा आता है यहाँ पे। सो गाइस अभी यहाँ से नीचे जाते, ऊपर तक का जो अपने को आने का था हम आ चुके थे ऊपर तक का, ऊपर वीडियो बना है। अब नीचे आते, नीचे भी कुछ नहाने के स्पॉट्स है, पानी भरा होता है वहाँ पे लोग आके नहाते हैं, फैमिलीज आके नहाती है। ऊपर ही बहुत लोग आते हैं पर ऊपर आना बहुत रिस्की है, तो आप जैसा मैंने बताया आपको जो रास्ते से वो रास्ते से आना और संभाल के आना अगर आप ऊपर आएंगे तो। ये जो रहा मेरे पीछे था वो वाटरफॉल। तो अभी नीचे चलता हूँ, मैं सीधा नीचे आता हूँ अभी, क्योंकि नीचे आना बहुत ज़्यादा रिस्की है। तो पहले मैं कैमरा बंद करता हूँ, नीचे आके आपसे मिलता हूँ। ऐसा फील हो रहा है ऊपर से पत्थर भी गिरा आपके आंख पे। यहाँ से निकलते हैं, नीचे एक है स्पॉट, मतलब एक थोड़ा पानी जमा है वहाँ पे नहाते, वहाँ जाके वहाँ का वीडियो आपको बताते। चलिए तो गाइस हम लोग का सब हो गया है, एंजॉयमेंट हो गई है, ऊपर भी जाके आ गए हम लोग। नीचे का जो मैंने टाइमलेस डाला था वो था नीचे का एंजॉयमेंट। अभी यहाँ से निकलते हम लोग, काफ़ी थक गए, बाहर जाएंगे, कुछ खाने का रहेगा वो देखेंगे, खाएंगे, फिर सीधा घर बढ़ेंगे। फाइनली गाइस घर पे आ गया हूँ मैं। वहाँ पे मेरा फ़ोन बंद हो गया था, डेड हो गया था फ़ोन, तो आगे का शूट नहीं कर पाया मैंने आप लोगों को बताया था खाने का, हम लोग खाने वाले आगे जाके। तो वो स्पॉट कहाँ पे, रिक्शा स्टैंड जहाँ पे है ना, वहीं पे वो स्पॉट है राइट साइड में, जैसे रिक्शा स्टैंड के वहाँ पे आप जाके खा सकते हैं। नॉर्मली चाइनीज़ टाइप कुछ फूड था वहाँ पे, तो हम लोगों ने वही खाया और वहाँ से हम लोग निकल गए। सो आप लोग ये सोच रहे होंगे कि वीडियो में मैंने यही सब बताया, जैसे ऊपर चढ़े वैसे ही चढ़ने का था, कुछ रिस्की नहीं था। मैंने बताया नहीं हूँ, हम लोग भी गिरे 2-3 बार, स्लिप हुआ हम लोग का पैर, हम लोग गिरे, लगा हम लोग को भी। मैं उस वीडियो में नहीं बताया हूँ। आप भी जाएंगे तो थोड़ा संभाल के जाना, ज़्यादा एन्जॉयमेंट के चक्कर में भूल मत जाना कि आप रिस्की जगह पर है। सो गाइस होप करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, नीचे कमेंट कर देना। कमेंट इसलिए करना क्योंकि मोटिवेशन मिलती है, आप कमेंट करते हो तो और वीडियोस बनाने की मोटिवेशन मिलती है, उसके लिए कमेंट कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल नोटिफिकेशन दबाना मत भूलना। मैं मिलता आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।